और बाजार में इस खास कंपनी के सिरप की बिक्री पर भी पूरी तरह रोक लगा दी गई है। यहाँ राज्य के सभी बाजारों से कफ सिरप के सैंपल लिए जा रहे हैं ताकि किसी भी संभावित खतरे को समय रहते रोका जा सके। तो सवाल अब यही है, बच्चों की जिंदगी से जुड़ी इतनी बड़ी लापरवाही आखिर कैसे हुई? आखिर कैसे खांसी के इलाज के नाम पर मौत का जहर बेचा जा रहा था? और क्या अब हर माता पिता को बच्चे की खांसी सुनते ही ये डर सताएगा कि कहीं दवा से नुकसान न हो जाए?